आय हो राधे भैया इधर ले दवा बिगले हवा तो भोरे भोरे टहला ना हो। आए रे लालटेन हाँ? तो टहले से कौची होगा रे? अरे मार देते हैं टहले से ही ले दवा हवा ना सब पचक जातो हमारे जैसे पातर हो जावा हो। अच्छा उतना मोटा हाथी जंगल में दिन रात चलित रहता पता नहीं बना करे हम तनी सुन चलबै त पता आ जेबै। अरे लालटेन अब हो जा बाकी ले क्या बोल रे? भाई बोले एक बात तू यही जा बैठला हूं जा तो एक बाल्टी पानी ले आऊं तो पानी लगे अंदर जाइतो भौजी आ घरे चापा कल बना हो। चल अभी खाली कलवा से बसारवा गिर गेले ना जी तो बसारवा लगती तबे ना लधरा बटिया जा एक बाल्टी पानी ले तो हम न जाबो तू अपने से जाके ले आवा। काहे न तू तू एगो हता एगो खाटी था हम अब बता दोनों खाटबो पार्टनरिया बता बराबर बराबर में खाटबा जे। यही ला का बोला हर साथे हैं मौगी काहे न पानी लगी है तू हमरा काहे बता देलो। अरे तू घरवा में तो तू कुछ करते रहती भौजी। घरवा के काम हम ही करती है अब मौगी तुम्हारे पानी ला तो हमरा भिड़ा हल्ला रे ओकरे कहता हल्ला। अरे लालटेन तो जाके पनिया लिया ही रे। अरे घर के मैटर में तू कुछ मत बोल तू लोग पटनारी ना है घरवा में हो तू कुछ गांधी थे क्या हम घरवा में का होते ना होते थे। तो हम काहे बोले जाऊ बाबू पार्टनरी निभावित है। हां तो ये लूला चला लवा ना तो 4 किलो पटनारी ढेर दी अब चलावा चाहे मत चलावा तू जाना वो हमारा औरत जानो। लेवा दे दलू दीदी आगे जोड़ी बा आगे दे तू लेवा के रुकना है अब तो सरवा लेके तागिया जोरी है बड़ी बोल बोल के सुनावी तक हम एक मोती में होली लगे लोग कितना लगे मर्चे पड़ा लगे हां मैं परिया के लता रुद्रा कहां रे ठोके लो जानी तक लेवा दे थे तेजा से भाग्या तबाल तो तू ना देखी था लगे कि राखी काली थी तू ही 10 मिनट रुक देते हाल ना हम ना रुकती है हमरा याद चले लगी हाला तो याद चले रहता कुछ मर्चे पड़ा दे मर्चे के ए सासू मां ए तनी छुके खाऊ तो नहीं कि तब तक हमरा दे देखो सब मर्चे से खा कितना लगा ढाकला तो कोई जानबूझ के पड़ा दे को गलती से पड़ गेल बा तो मारे लगी कुछ उतार ना होई तू हां जाने बुझ के पड़ा लगे जाने बुझ के ओने लेवा दे मर्चे ए झाग पड़ा दे अरे जा जाइए से दोनों एक खोलिए ताइए से तो मुंह झोंक के खावा कि कैसे दोनों एक खोले चला चल गए हम तारे मुंह छपे तो हमर जैसे कह देती अपने पहले आवा दीदी आवा ओकरा से कुछ मुंह लगावित रहा है हम ओकरा से कहा लगी मुंह लगावे जा रही है ले घर से धरा चलो हम पानी ले आवे धनिया डालना हां तो हम आगे जो रही है जो आलू या काट कर तो ले आके अब बुट पर डाला ही ना पूरे लगे हां दीदी डाल ले हां तो जो ले आ आई दीदी उसे सुइया कुछ बनावे था कुछ बनावे ना ओकरा से हमनी के काम आता देखिए सब्जियां बन ना देतो ता तू मांगे बनवैया दै थी ओकरा सब्जी 30 रुपया आलू हो या ओकरा सब्जी दै थी जैसे आत्मा को होकत नहीं होगे वैसे आत्मा में तोरो को तो देखिए ना हमरे इसे चाहिए तोरे तो हम तो जाने गति हो हे भगवान साले साले तक लेके फेंक दे हम तो जाने गति हो एकरा चिल्लाइत रहा कुकर रहला हम उतने दिन जाई सुनाए सासू माई चुपचाप खाना बनाओ सुन ले हमरा पर मत मार चोल अरे तुरंत कर नहीं हरा फोन सुन ले आज कौची बनाई थई के छोटकी घुगनी भात अरे बनाओ दे के ना नहीं तो सुनावी थई के करेंगे देखिए ही ना शाम के हमरा मुर्गा बनतै तो हमनी सांझ के कौची बनावी के छोटकी खस्सी के मीट लीला की गईवा मांगे ये सासू माई तब न देवो खसी के मीट जी क्या गलत के तोड़ मारी थी दीदी अरे ना जब मांगे तो रही ना देवोगे ऐसे गंगा स्नान करके आईली ते दूना पुत्र लाई ले में सासू माई लाई छिछियाली सबसे फुसला के खा गेला अब तोड़ मारी के बड़ी हमरा पर खाओ ना दीदी जैसे लइया वाला बोले वही लगी काहे खावा से खा गेला हमें खा के सुनी तो है यही सुने ना छोटकी ललटेनवा से कह के आ मंगावे के आ गुरामा रोटी बनावे के आ खूब खाए के अगल बगल वाला के देख के जरावे के हमनी खूब इतराई के आप ज्यादा तो ना मारू दीदी ना तो ससुया जार के धुआं धुआं हो जाता है अरे जोर लगे एक लोग खाते के सिकारा गुरामा खाने ना तो ये खोखा के खोखले रहता ए मकई का दाना खा के शरीर देख ले हां चूल्हा का तो बाजे ले ऐसे फूके फूके आग में पानी निकले कौन सी बनवाई था ये बुलकनी मरसट के भात बना कुछ बनो मरसट का भात आएंगे तू रोज मरसट के भात बनावे है बन गई खा लगे हां बांध के लठा सबे ना लो कि तू के अभी 10 ले चढ़ा है चुपचाप बैठ बांध तो ठासी है हाय हाय देखा तो जाके चूल्हा पर बैठ लाती है खाली बैठी हो तो आगे देखी ना कि बनी थोकी ना बनी तू चल पहले उतरा तो चूल्हा पर बैठे वाला जगह है यार तो बाकी तो का होती है चूल्हा पर बैठे थाना पे तो खाली बैठी होता हूं ले आम ले लो चटनी बनाओ भाई ने तो चटन जीव होला वहां लाओ रख दे कल गुरामा बनता है चटनी बनाओ रामा गुरामा ना बन तो चटनी भले भाजी कितना देरी लेट होती हो पटनारी जाइना तो हुआ ना जाइना तो बड़ी लेट हो रहा है खाना बनने में लेट होई ना जितने सवेरे तोरा खाना मिली था उतना ही तो बोली निकली था खा के हवा तो मरसट के भात खा सुन ला हमरा दे भूजा ना है कि दाल भात बन तू हम रोज मार भात ना खाबो हम जाई तोरा लावी बरस पापा कौन सी बनो तो रही है बीरबल की खिचड़ी बनी थी खमू का अनहारी से बनी थी अईगा पाकिस्तान के आदमी हिंदुस्तान में कैसे चला है ऐसे कुछ तो बोल रहे बाप नहीं रे बाजी खाई खाली कोई बाप ना अरे बड़की
खाना में कुछ बना पाएंगे? खाना के मालिक हम नहीं बाबा जी, छोटकी से पूछा। कुछ बना पाएंगे छोटकी? आलू डाल के घुगनी बात बनाई कुछ बना। तो हम लोग खिलाए ना। हाँ बाजी खियाबो 50 रुपए थरिया। ये हमारे बस 50 रुपए सरिया का तो खियावत हमरा। ये अगर कमा के धर देला है कि मांगने के खाएबा। लास्ट फूस लगावे के लिए बुठाउरा, लास्ट फूस है ऊपर ठावा में जोर सकेला है। अरे वजह से आने की ना आने और मार में गोइठा उठा के कि माथवा चकरा चूर हो जाता। अरे तू चुप रहना के, हम सब को बतिया दे, तो लगा देना। अरे को तो या हम ना क्या मैं आज हम कमाबो ना तो तू हनिए के देबो। देखो रोज कमा के 500 रुपया दे से मैं डेली मरसट का भात खिलाबे है। तो जहिना से देबा ना 500 रुपया, तहिना से खिलाएगो। कुछ समझ में आवा हो बाजी। भाई मैं तो बचन लेके भूख मर जा। तो जा ओने मार सट का भात बनल हवा खा गल। ये ऐसे बुठाउरा न मार, तकले थारी बात मारने गलिया में तोर बगल घर कुछ ना बने। ना दीदी रे खाना पर रख दा। तू वाले है होटल मुझे जोरंगे ले ले।